विपक्षी दलों के नेता बेवजह के मुद्दों को उठाकर जनता का ध्यान भटका रहे हैं। पटना में संवाददाताओं से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश की एनडीए सरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में लगातार विकास की दिशा में अग्रसर है। दिल्ली विधानसभा चुनाव से जुड़े एक प्रश्न का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि इस बार वहां से आप पार्टी का सूपड़ा पूरी तरह साफ हो जाएगा। पूर्वांचल के लोगों का वोट लेते रहे, जरा दिल्ली के किसी पूर्वांचलियों का, चाहे वो बिहार के हो, यूपी के हो, उनके रहने का जो कॉलोनी है जाके देख लीजिए, भर ठेवना पानी है। तो क्या काम किए? तेजस्वी जी अपना काम करते रहे, नीतीश जी थक नहीं गए हैं। नीतीश जी 20 साल शासन करके भी आज बिहार के जिला जिला का दौरा कर रहे हैं और जो बचा हुआ विकास का काम है उसको कर रहे हैं। तो नीतीश जी काम करते हैं, ये लोग बात बनाने वाले हैं तो बात ये लोग बनाते रहें।